तो हेलो क्यूटीज एंड बडीज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग क्यूटीज। और जैसा कि मैं पार्ट 2 लेकर आ गई हूँ, जैसा कि मैंने बोला था कि मैं पार्ट 2 भी लेकर आऊंगी अनबॉक्सिंग थिंग्स का, तो मैं पार्ट 2 लेकर आ गई हूँ क्यूटीज। अगर वीडियो में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक जरूर कर देना क्यूटीज। और मैंने ना कुछ बड़े मैंने अलमारी मंगवाई है और कुछ बॉक्सेस मंगवाए हैं DIY थिंग्स रखने को, क्योंकि टब पे रखती थी तो बहुत मैसी सा हो जाता था और फिर कुछ सामान मिलता ही नहीं था क्यूटीज। तो मैंने फिर से अलमारी और कुछ चीज मैंने मंगवाए हैं, तो उसका भी अनबॉक्सिंग वीडियो आपको दिख जाएगा और ऑर्गेनाइज का भी वीडियो आपको दिख जाएगा। तो दोनों वीडियो में ढेर सारा पैसे है क्यूटीज। तो वीडियो को ज्यादा ना लंबा करते हुए शुरू करते हैं क्यूटीज। तो चलो क्यूटीज मिलते हैं दूसरे वीडियो पे। इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज क्यूटीज चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक कर देना। बाय बाय।